हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल अभिनंदन व्लॉग्स। तो मैं एक अनदर अनबॉक्सिंग वीडियो लाई हूँ जो कि है फ़ोटो फ्रेम, और इसको अनबॉक्स मेरा भाई कर रहा है। मैं शूट और वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो ये जो मैंने कपल वाली फ़ोटो फ्रेम बनवाई थी, उन्हीं से मैंने दोबारा ऑर्डर करके ये बाबू की फ़ोटो फ्रेम बनवाई है, जिसकी पैकेजिंग देखिए तो बहुत ही अच्छी है। और जो ये सेलर थे वो बहुत ही जेंटल और बहुत ही अच्छे थे, तो उन्हीं से मैंने दोबारा ही बाबू की फ़ोटो फ्रेम बनवाई है, जो कि वीडियो में पता नहीं दिख रहा है कि नहीं है, पर सामने से ये बहुत ही फिनिश वर्क है इनका और बहुत ही अच्छा है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।